आए आपको बकरियां दिखाते हैं। ये जोएब भाई ने बकरियां पाली हैं। जोएब भाई, आपने ये बकरियां कितनी रखी हैं टोटल? 100-150 होंगी। आए आपको दिखाते हैं। आधा बंद करे इस भले सजो ना बंद कर भाई। ये बकरियां हैं भाई, ये हमने रखी हैं। इंशाल्लाह ये ईद पर इनको सेल आउट करेंगे। जोएब भाई, आपने ये कितने टाइम से ये रखी हुई हैं? ये मुझे तकरीबन 1 साल हो गया है। अच्छा, हाँ। तो इनका खर्चा वगैरह यही, आपकी ज़मीन भी अपनी है माशाल्लाह, हाँ। तो वहीं से करते हैं। हाँ हाँ। चलें, ये जोएब भाई की भाई ये बकरियां देखें आप। ये इन्होंने फार्म खोला हुआ है और काफ़ी जगह है, ओपन स्पेस भी काफ़ी है। और साल में जो है ना 150-200 जो है ना बच्चे हो जाते हैं। और ये इनके बच्चे हैं माशाल्लाह। ये मैं समझता हूँ कि बड़ी तक काफ़ी बड़े हो जाएंगे। हाँ। और माशाल्लाह बहुत ये शौक़ है हर बंदे का, आपको जो है बकरियों के साथ बकरी बनना पड़ता है। और ये कहीं बाहर नहीं है, ये हमारे शहर कराची के अंदर है। और ये मेहनत भी है इसमें, सारा दिन जो है चारा लेबर रखी हुई है यहाँ पर। एक दो लड़के इन्होंने रखे हुए हैं, गाँव के ही हैं, तो उनकी भी चलें रोज़ी रोटी हो जाती है। बकरी पाल गया ऋषि हो ना शेला। मतलब 3 रुपये असल में हिनम कमाई है हिन शहर में। बकरी 12 जने। जोएब भाई, आगे आपके क्या इरादे हैं कि सेटअप बढ़ाएंगे? और ये पीछे भी सुना है, ये बढ़ाएंगे आस्ते आस्ते। पीछे भी आपने जगह ली हुई है, ये भी जगह। और ये शेड्स भी हैं मुर्गी के, लेकिन मुर्गियां तो नहीं चलेंगी क्योंकि थोड़ा गर्मी वगैरह है। ये जो पहले किसी और के खाते में था, उसके बाद हमने ये परचेज किया, तो अभी हमें स्टार्टिंग 1-1.5 साल के बाद जो है ना इंशाल्लाह काम बढ़ता जाएगा हमारा। भाई क्वारंटाइन डेज हैं, क्या करें, इसीलिए अपने फार्म पे आके थोड़ा टाइम गुजार रहे हैं। और एक बकरे थोड़े कम नज़र आ रहे हैं, एक आध नज़र आ रहे हैं मेरे ख्याल से। दीन दो माल है तो ये उठाया माल कमाया 4 पहले का महीने। फ्रेंड्स एंजॉय। हाणे हो चवंदो हूंदो त मूंखे जेको आहे मूंखे कंपनीअ में नथा करनि, उन सॼो ध्यानु हेॾे आहे। भाई क्या हाल है, गर्मी है क्या? भाई लगता है इसको गर्मी लगी है, देखो कितने पैडल पॉप हो गया है, पैडल पॉप। हाँ, कुछ दुम्बे भी हैं और बाकी ज़्यादातर बकरियाँ ही नज़र आ रही हैं। ये बच्चा जो है थोड़ा कमज़ोर लग रहा है, हाँफ रहा है ज़्यादा।
तो भाई माशाल्लाह बहुत अच्छा आपका काम है, मज़ा आया। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आपको फिर कोई और नई चीज़ दिखाएंगे। ओ, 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 ये ॾिसो ईअं आहे त मूंखे उमेद आहे माण्हूअ खे त चौथे पंजे महीने जेको आहे कैसा बकरी परेशान होगी बेचारी, ये क्या चीज़ आ गई है।